हेलो फ्रेंड्स आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही काम आने वाली चीज़ें जिसका रेसिपी लेकर आई हूँ। खांसी सर्दी जुकाम अगर आपको हो, बच्चों या बड़ों, तो बहुत ही काम की चीज़ें, इसलिए आप इसे पूरा वीडियो देखें और वीडियो अच्छा लगे फ्रेंड लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए हम पहले आपको सामान दिखा देते हैं। सामान में फ्रेंड हम यहाँ पर देखिए कच्ची हल्दी जरूर लेना है। इसके लिए तो कच्ची हल्दी है, 100 ग्राम में कच्ची हल्दी ले ली हूँ और 50 ग्राम में अदरक है। कच्ची हल्दी और अदरक, इसमें हल्दी ज़्यादा रहता है तो 100 ग्राम है, तो इसका आधा हम यहाँ अदरक ले लिए हैं। मुझे बहुत तेज जुकाम लगी हुई है, मेरा थोड़ा आवाज़ में भी आ रहा होगा चेंजिंग। और यहाँ पर देखिए 100 ग्राम में गुड़ ले ली है, घर का गुड़ है लाल वाला। अगर आपके पास घर का नहीं है तो बाहर का भी ले सकते हैं। और देसी घी भी हम यहाँ पर 100 ग्राम ले लिए हैं। और यहाँ पर देखिए मैं थोड़ा सा तेज पत्ता ले ली हूँ, ये छोटा छोटा था तो इसको हम काउंट करके नहीं लिए हैं, ऐसे अंदाज से थोड़ा सा उठा लिए हैं। बड़ा वाला आप ले रहे हैं तो 7 पत्ता ले लें तेज पत्ता का। और 1 चम्मच में यहाँ पर अजवाइन ले ली हूँ और 1 चम्मच मेथी दाना है और 1 चम्मच काली मिर्च है और 1 चम्मच लौंग है। इससे मैं थोड़ी देर के लिए 1 मिनट के लिए माइक्रोवेव में गर्म कर ली हूँ ताकि मॉइस्चर निकल जाए, तो इसे ग्राइंड करने में पाउडर अच्छा से बने। देखिए इस तरह से देखिए कितना अच्छा क्रंची हो गया है। तो इसको जब हम ग्राइंडर में ग्राइंड करेंगे तो अच्छा से पाउडर बन जाएगा। इसलिए या तो आप थोड़ा सा कढ़ाई में भी रोस्ट कर लें। इसको रोस्ट ज़्यादा नहीं करना है, बस सिर्फ इसका मॉइस्चर निकालना है ताकि पाउडर बनाने में आसानी से बन जाए पाउडर। तब इसे हम सब इस जार में डाल करके ग्राइंड कर लेते हैं पहले। और अदरक और कच्ची हल्दी है उससे भी हम इसको कद्दूकस कर लेंगे। तो सबको हम ग्राइंड कर लेते हैं पहले। तो यहाँ पर देखिए ये अच्छी तरह से पाउडर बन गया। हम इसे छानेंगे नहीं, मोटा ही हल्का रहने देते हैं, छानने की जरूरत नहीं है। अब इसे हम साइड में रख देते हैं। और हमें हल्दी और अदरक को कद्दूकस कर लेनी है। पहले हम इसका छिलका हटा लेंगे, छील लेंगे दोनों का, उसके बाद हम इसे कद्दूकस कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड मैं हल्दी को भी कद्दूकस कर ली हूँ और ये अदरक को कद्दूकस कर ली हूँ। यहाँ पर मैं एक इंडक्शन का पैन बैठा ली हूँ, इसको ऑन कर देती हूँ। इसे गर्म हम होने देते हैं इस पैन को। और इसके अंदर हम घी जो था 100 ग्राम सारा हम डाल दे रहे हैं। ये मैं घर का घी बनाया हुआ है मेरा, आप चाहे तो काऊ घी जो आता है उससे बना सकते हैं, पर देसी जो सब चीज़ रहेगा ना उसका बहुत ही जल्दी सुनता है खांसी में जुकाम में दवा जो बन रहा हो। मेरा देसी यहाँ पर लाल गुड़ भी है और देसी घी भी है। अगर आपके पास है तो बहुत अच्छा है, नहीं है तो कोई नहीं, आप मार्केट वाले से बना सकते हैं। बहुत ही जल्दी सुनता है फ्रेंड, कितना भी का वो खांसी कितना भी आपका पुराना हो या तुरंत का हो, बहुत ही जल्दी सुनेगा। आप खा करके इसे थोड़ा सा गर्म पानी पिए। आपको अगर जुकाम है तो ठंडा पानी उसमें बिल्कुल न पिए, गर्म पानी पिए आप। और ये जब भी आप खाएं तो थोड़ा सा गर्म पानी पिए, खाते के तुरंत बाद आराम मिल जाएगा आपको। तो सर्दी में तो एक बार खांसी सबको हो ही जाता है, खांसी जुकाम, तो आप एक बार ज़रूर बनाएं, ट्राई करें। और अगर छोटे बच्चे आपके घर में ज़्यादा छोटे हैं जो खा नहीं सकते हैं तो आप इसका क्या करें, हल्दी का और अदरक का थोड़ा सा इसका जूस निकाल लें, बहुत ही आसानी से निकल जाता है। देखिए और हल्दी में से भी निकल जाएगा। इससे इस तरह से आप जूस निकाल लें दोनों को मिलाकर, और थोड़ा सा इसके अंदर काली मिर्च का पाउडर और हनी डाल करके आप 1 चम्मच दे सकते हैं बच्चों को। दिन में 2-3 बार दे सकते हैं, जो बच्चे खाने लायक नहीं, जो सब ज़्यादा छोटे बच्चे होते हैं उनके लिए। और 3-4 साल के जो बच्चे हैं वो तो खा ही लेंगे आराम से। तो देखिए यहाँ पर घी गर्म हो गया है, अभी हल्दी को भी यहाँ पर डाल देते हैं और अदरक को भी डाल देंगे। इसे घी नहीं में पकाना है, आप इसमें ऑयल का बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। इसे अच्छी तरह से घी के अंदर पका लेंगे, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में, बिल्कुल भी कड़वा नहीं लगेगा। और बच्चे भी आराम से खा लेते हैं, कड़वा लगता ही नहीं, क्योंकि इसमें घी और गुड़ जो डाल देते हैं ना इससे टेस्टी हो जाता है, मीठा भी लगता है। जैसे चमन का आप लोग खाते हैं ना उसी तरह से मीठा लगता है ये। हमारा तो आजमाया हुआ नुस्खा है, जब भी हमारे घर में किसी का भी खांसी जुकाम होता है
ये खिलाते हैं तो बहुत ही जल्दी आराम मिल जाता है। तो आप एक दिन में 3 बार जरूर खाएं थे, सुबह शाम और रात में सोने से पहले एक बार खा लें। तो रात में अक्सर क्या होता है, कोई सा भी बीमारी बढ़ जाता है, तो रात में जब भी आप सोने जाएँ 1 चम्मच इसे खाकर गर्म पानी पी लें, आपको रात में ज़्यादा परेशानी नहीं होगी, बहुत ही जल्दी ठीक हो जाता है। इससे 4-5 दिन लगातार ये खाते रहें, आपको बाहर से दवाई लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कितना भी तेज खांसी जुकाम क्यों ना हो, बहुत ही जल्दी इससे ठीक हो जाता है। अब इसके अंदर जो हम पाउडर बनाए थे, तेज़पत्ता, काली मिर्च, लौंग वगैरह जो भी था, वो भी हम डाल दिए इसके अंदर। इसे भी हम पका लेते हैं अच्छी तरह से। आप एक बार जरूर बनाए ऐसे। अगर आपको खांसी जुकाम है, थोड़ा सा बना के खाएं। घर के ही सारा सामान मिल जाता है, किचन में तो हर कोई आजकल लौंग रखता ही है, अदरक रहता ही है, तेज़पत्ता रहता है, काली मिर्च रहता है, सब कुछ रहता है घर में। गुड़ अक्सर सारे लोग के घर में होता ही होता है, घी भी होता है। बस एक आपको हल्दी का है तो मंगाने पड़ेगा बाहर से, कच्ची वाली हल्दी। बाकी सब चीज़ घर का ही हमारा रहता है किचन में सामान। मेरे को जो काम हो रखा था, मैं बनाने जा रही थी, इसलिए सोची वीडियो बना दूँ, आप लोग साथ भी थोड़ा शेयर करें, ताकि आप लोग को भी हो जुकाम तो आप भी आराम पा सके, बना कर खा सके आप। जब पक जाएगा ना घी के अंदर, उसके बाद हम इसके अंदर गुड़ डाल देंगे। अभी ये पका नहीं है, बहुत अच्छा खुशबू आ रही है इसकी। तेज़पत्ता तो जरूर डालें इसमें, तेज़पत्ता ऐसे भी फायदा करता है खांसी में। बहुत ही ज़बरदस्त लगता है, तो आप एक बार जरूर बना कर खाएं अगर हो रखा है आपको खांसी। खांसी के साथ ही आराम मिल जाएगा आपको। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल पर नहीं आए हैं, नहीं सब्सक्राइब किए हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें। उससे क्या होगा कि जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करती हूँ उसका नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा आपके पास। और अगर कुछ पूछना हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इसे बनाने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत जल्दी बन जाता है। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं, आप अजवाइन का पोटली बनाकर एक उनके सिरहाने ज़रूर रखें। उससे क्या होता है कि उनको गर्माहट थोड़ा मिलता रहता है, बच्चों को सर्दी से बचाव मिलता है। नहीं तो छोटा सा आप एक पोटली सील कर उसके गले में भी बना सकते हैं, जिससे उसका चेस्ट पर आते रहेगा अजवाइन का पोटली, तो सर्दी जुकाम में भी ठीक रहता है बच्चे को। तो ये देखिए इसका कलर चेंज हो गया, बिल्कुल पक गया है। अब इसके अंदर हम घी, गुड़ जो है इसे हम डाल देंगे। अगर आपके पास, आप गांव में रहते हैं तो आराम से आपको देसी गाय का घी मिल जाएगा, वो तो और ही ज़बरदस्त रहता है, वो तो बहुत ही आराम रहता है। उसको अगर आप पीते रहे तो सर्दी जुकाम में, उसमें आप बनाए लें दवा तो बहुत ही अच्छा रहेगा। घर का देसी गाय का घी हम तो हमेशा रखते हैं, थोड़ा बहुत देसी गाय का घी। अगर जुकाम उकाम हो तो काढ़ा में डालकर पीते हैं, गले में आराम मिलता है उससे, काढ़ा में डालकर पिए तो। मेरा काढ़ा का भी एक रेसिपी मैं डाल रखी हूँ, बहुत पहले ही मैं डाली थी, तो आप वो भी जाके देख सकते हैं मेरे चैनल में। नीलू शर्मा किचन के नाम से आप सर्च करिएगा काढ़ा रेसिपी, तो मिल जाएगा आपको।
वो तो बच्चे बड़े सब लोग पी सकते हैं। वो बहुत ही टेस्टी मेरा काढ़ा है, वो भी कड़वा नहीं लगता है जिस तरीके से मैं बनाई हूँ। देखिए यहाँ पे बिल्कुल अब इसका कलर चेंज हो गया। तो अब मैं बंद कर देती हूँ मशीन को। ये तैयार हो गया। अब ठंडा होगा तो हम इसे खाएंगे। दिन भर में 2-3 बार जरूर खाएं। अगर ज़्यादा है तो 4-5 बार भी ले सकते हैं। इसको खाने के बाद आप गर्म पानी ही पिए। और ऐसे भी आपको प्यास लगता है, सर्दी जुकाम में, तो आप गर्म पानी ही पिए। उसमें चावल नहीं खाए, रोटी खाएं। सर्दी जुकाम में तो जल्दी ठीक हो जाता है। तो देखिए हमारा तैयार हो गया फ्रेंड्स। अच्छी तरह से बनाइए। ठंडा हो जाएगा तो हम इसे कांच का कंटेनर में निकाल कर रख लेंगे और इसे खाते रहेंगे। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैं बनाकर तैयार कर ली हूँ खांसी का दवा। इसी तरह सब बनाएं, खाएं। एक बार जरूर ट्राई करें, क्योंकि सर्दी का मौसम है तो सबको थोड़ा बहुत जरूर खांसी जुकाम हो ही जाता है, चाहे कितना भी कैसे भी ना हो, लोग हो ही जाता है। तो एक बार जरूर इसको बना के खाएं। खाते के साथ एकदम आराम मिलेगा आपको। ये खा करके गर्म पानी पिए तुरंत आराम मिलेगा फ्रेंड्स। और मेरे वीडियो को पर आप नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दें फ्रेंड्स। वीडियो देखने के लिए थैंक यू फ्रेंड्स। बाय।